बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक खूबसूरत हसीन हमारे भी उफ वाला ये जोड़ा है विद स्टिचिंग, माशाल्लाह 17 to 18,000 इसकी अनस्टिच की प्राइस है। और स्टिचिंग का आप लेवल चेक कीजिए, इंशाल्लाह ये जिसका जोड़ा उसे तो पसंद आएगा। अबाउट 7 to 8 ईयर्स हो गए हैं उनके साथ हमारा जनाब कस्टमाइज स्टिचिंग का रिलेशनशिप बिल्ट हुए। बहुत कम लोगों के लिए हम स्टिचिंग प्रोवाइड करते हैं। लग्जरी स्टिचिंग होती है, तमाम डिटेलिंग एंड एम्बेलिशमेंट्स के साथ आपको प्रोवाइड की जाती है, ठीक है जी। और ऑफ कोर्स कॉस्ट करती है एक 17,000 का जोड़ा ऑलमोस्ट। अगर मॉडल लाइक लुक में मरिया बी का लेके जाया जाए तो 17,000 ही कॉस्ट करता है, लेकिन हमारी कोशिश होती है कि आपके बजट को मद्देनज़र रखकर हम अपने स्टिचिंग के चार्जेस को मिनिमाइज़ करें। बहुत खूबसूरत आर्टिकल है, बहुत ही हसीन जोड़ा, बहुत ही दिलकश जनाब इसकी लुक आ रही है। बुकिंग के लिए व्हाट्सएप कीजिए। ओरिजिनल ब्रांड्स के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। जज़ाकल्लाह खैर।